एक जंगल में एक बंदर पेड़ पर बैठा नारियल देख रहा था। वो बोला, वाह, इतना बड़ा नारियल, जरूर मीठा जूस होगा। वो नीचे उतरा, नारियल उठाया और चाकू से छेद किया, पर अंदर से क्या निकला? लाल मिर्च वाला पानी। ऊपर पेड़ पर तोता बैठा हंस रहा था। अरे भाई, ये तो मेरा प्रैंक था। तू रोज मेरे केले खाता है ना? बंदर का मुंह जलने लगा। वो उछल कर बोला, तोता भाई, अगली बार केले में नमक डाल दूंगा। दोनों हंस पड़े और बन गए सबसे अच्छे दोस्त।